में नहीं। गिर गर्दन घाट। गिर गर्दन घाट। अरे घाट बोलेगा तो ऐसा घाट। हाँ। उसमें बड़ा बड़ा मतलब हाँ। 3 हाथी जितना लश्कर का रोड रोलर लेके मैं ये ढलान की ओर जा रहा था हाँ। और सड़क पूरी बर्फ से लदी हुई थी। रोड रोलर कभी इधर चले कभी उधर चले, कभी इधर चले कभी उधर चले, और दोनों तरफ से खाई। तू नीचे देखेगा ना तेरे को लगेगा तू यमन में बैठा है। क्या बात कर रहे हो? अरे बात मानिए क्या है, सड़क पे चलने वाले पैराशूट बांध के चलते मालूम है नहीं। क्यों? क्यों? अरे आज कोई नीचे गिरा ना हाँ। वो 3 दिन बाद पहुंचता है। और अचानक रोड रोलर का ब्रेक फेल, फिर ये नीचे था गाड़ी, ये मैं छोड़ा नहीं, जरा भी खसका ना तो गया। देवा शपथ इंजन रॉकेट के माफी उड़ रहा था, धका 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 धका, रोक नहीं सकता था, बर्फ थी ना। और फिर मेरे दिमाग की बत्ती जली। फिर मैं स्टीयरिंग में उंगली डाल के जो चक्री घुमाई, रोड रोलर जगह पे घर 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 घर